आप सभी को हमारी ओर से अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं, जो कि हर साल 1 मई को मनाया जाता है। सो हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। मजदूर मुलाजम किसान एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। मजदूर मुलाजम किसान विद्यार्थी एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। कुल दुनिया दे कृति कामे जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। कुल दुनिया दे कृति कामे जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। इंटरनेशनल लेबर डे इज ऑन 1 मई 2023 इन सम कंट्रीज। दिस डे इज often called my day and probably celebrate it to show respect and support towards workers and laborers। So आज हमारे मंडी अहमदगढ़ में लेबर डे बहुत ही धूमधाम से मनाया गया और झंडा भी चढ़ाया गया एटर पार्किंग लोगों का। सो आप देख सकते हैं झंडा लहराता हुआ श्रेयांश पेपर मिल डिस्ट्रिक्ट मलेरकोटला, जो कि आज लेबर डे 1 मई को हर साल की तरह आज भी इस साल 1 मई दिन सोमवार को लेबर डे बहुत ही धूमधाम से यहाँ पे सेलिब्रेट किया गया और सभी भाइयों में लड्डू भी बांटे गए। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे बेसन के लड्डू दिए जा रहे हैं सभी भाइयों को। सो वीडियो को शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। ਲੋਕ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਾਂ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਵਾਰੀ ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਸਭ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ 8 ਘੰਟੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰਾਈ ਆ, ਸਭ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਆ। ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ DA ਦੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਹਜੇ ਅਸੀਂ ਕਲੀਅਰ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਵੀ ਕਦੋਂ ਲੱਗੂਗੀ ਕਦੋਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗੂਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਅਜੇ ਉੱਥੇ ਜਦ ਤੱਕ ਅੰਦਰ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਫਿਰ ਵੀ ਇਸ ਵਾਰੀ ਭਗਤ ਜੀ ਦੇ ਆਉਣ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਕੁ ਤਾਂ ਫਰਕ ਪਿਆ ਵੀ ਇਹ ਜਾ ਕੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਜਲਦੀ ਹੁੰਦਾ, ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਾਲ ਠੀਕ ਆ ਨਾ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਡੀਲਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਟੀਮ ਵੀ ਵਧੀਆ ਬਣ ਰਹੀ ਆ, ਚੇ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਆ, ਚੇ ਭਗਵਤੀ ਆ, ਚੇ ਰਾਮ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆ, ਚੇ ਮੁੰਡਾ ਨਵਾਂ ਉਹ ਥੱਲੇ ਲੱਗਿਆ ਇੱਧਰ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ PF ਦਾ ਫਾਰਮ ਭਰਦਾ, ਵੀਰ ਦਵਿੰਦਰ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਵਧੀਆ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ। ਜੇ ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜੇ PF ਦੀ ਭਰਨੀ ਪੈਂਦਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਔਖਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੈਲਕਮ ਆ ਜਲਦੀ ਆਓ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ 15 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ESI ਦਾ ਫਾਰਮ ਵੀ ਕੱਢ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਵੀ 15 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜੇ ਕਰਨ 'ਚ ਆਵੇ। ਜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਇੱਕ ਨੈੱਟ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਨੇਗੀਆਂ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇਸ ਵਾਰੀ ਜੋ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬਣਾਇਆ, ਦੇਖੋ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਚੱਕੀ ਭਗਤ ਜੀ ਨੇ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਔਰ ਮਾਲਕਾਂ ਨੇ ਜਦੀ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਵੀ ਭਾਈ ਅਸੀਂ 50 ਰੁਪਏ ਰੇਟ ਵਧਾਇਆ ਤਾਂ ਫਰਕ ਦਾ 50 ਰੁਪਏ ਦਾ ਫਰਕ 1 ਰੁਪਏ ਦਾ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ 26 ਰੁਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ। ਲੜਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ? ਜਦ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਰਹੀ ਆ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਰਹੀ ਆ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਮਝੌਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਰਹੀ ਆ, ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਲੜਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਝੰਡੇ ਦੇ ਡੰਡਾ ਕਰਨਾ ਹੋ ਉੱਥੇ ਕੱਢਾਂਗੇ ਵੀ, ਉੱਥੇ ਕੱਢਾਂਗੇ ਵੀ, ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਬਿਨ ਮਤਲਬ ਤੋਂ ਆਹੋ ਆਹੋ ਕਰੀ ਜਾਈਏ। ਠੇਕਾ ਅੰਦਰ ਲਈ ਬੈਠਾ, ਹਜੇ ਵੀ ਠੇਕਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਉਹਦਾ, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ। ਫਿਰ ਦੇਖ ਲਿਓ ਕਿਰਪਾ, ਇੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਲਵਾਂਗੇ, ਕਿਹੜੇ ਇੱਕ ਠੋਕ ਨਾ, 5 ਮਿੰਟ ਕਹਿਣ ਲਈ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਵੀ 5 ਮਿੰਟ ਸਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਣ ਦਿਓ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਦੇ ਦੇਖਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜੀ ਮਿਹਨਤ ਵੀ ਕਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਹਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ। ਔਰ ਉਦੋਂ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰੀ ਸੀਗੀ, ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀ ਸੀਗੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ 3 ਜੂਨੀ ਨਾਲ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਦੇਣਾ, ਬਰੋਬਰ ਹਿਸਾਬ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਬਰੋਬਰ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ 90 ਫੁੱਟ ਦੀ ਹਾਈਟ 'ਤੇ ਯਾਰਡ ਮੈਨ ਲੱਗਿਆ ਬਹੁਤ ਭਾਰਾ, ਗਰੀਬ ਉਹਦਾ 80-85 ਕਿਲੋ ਵਜ਼ਨ ਹੋਣਾ, ਔਰ ਉਹ ਕਰੇਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੌੜੀ ਲਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਚੜ੍ਹਨਾ ਪੈਂਦਾ, 2 ਬੰਦੇ ਇੱਧਰ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੌੜੀ 'ਤੇ, 2 ਇੱਧਰ ਕਰੇਨ ਦੇ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਲੇ, ਇੰਨਾ ਪੇਟ ਸਾਹਮਣਾ ਪੈਂਦਾ, 6 ਬੰਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਗਿਰ ਗਿਆ, ਪਾਰਟੀ ਰਹੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਦੇ ਮੂਹਰੇ ਵੇਸਟ ਪੇਪਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕਿਉਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ 70% ਪੇਪਰ ਬਣ ਸਕਦਾ ਜੇ ਕਿਤੇ ਕੰਪਨੀ ਕੀ ਕਰਦੀ ਆ, ਕਾਸਟਿਕ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਘੱਟੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ, ਉਹ ਵੇਸਟ ਪੇਪਰ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਬਾਹਰ ਔਰ ਕੈਮੀਕਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਾਸਟਿਕ ਵੀ ਬਚਣ
ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਕੈਮੀਕਲ ਖਾਂਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਕਿ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਆ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੋ ਇਲੈਕਟ੍ਰੀਕਲ ਵਾਲੇ ਹੋ ਗਏ ਥੋੜਾ ਨੈਟ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਕੀ ਉਹ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਜਿਹੜਾ ਲੱਖ ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਲੈਂਦਾ ਉਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਬਣਦੀ ਆ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੀ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਖਰਚਾ ਕਰਾ ਕੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ ਦਾ ਡੀਸੀ ਮੋਟਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਪੰਗਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਵਾਨੀ ਸੀ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਕਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਡੀਸੀ ਮੋਟਰ 82 ਰੁਪਏ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਪਦੀ ਆਪਦੀ ਕੀਮਤ ਹੁਣ ਕੀ ਆ ਉਹਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਸਪੇਅਰ ਪਾਰਟ ਮਿਲਦਾ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚ ਲਓ ਨਾ ਕਾਰਬਨ ਸਹੀ ਮਿਲ ਜਾਏ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਜਲ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਜਲ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਡੀਸੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਆਇਆ ਇੱਕ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਨਾਲ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਟਾ ਕੇ ਦੂਸਰਾ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਮੈਂਟੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਵਾਂ ਪਲਾਨ ਲੱਗੂਗਾ 2 ਕਰੋੜ ਦਾ 1.5 ਕਰੋੜ ਦਾ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸਰ ਜੀ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਰ ਦੇਣ 2 ਲੱਖ 4 ਲੱਖ 10 ਲੱਖ ਓਏ ਭਾਈ ਇਹ ਜੋੜੇ ਭਾਈ ਹੈਲੋ सब तो पहला अज इस मई दिहाड़े की जिहड़ी इंटरनेशनल अंतरराष्ट्रीय मजदूर दिवस है उहदा तुहानूं लख लख वधाई और जिहड़े शहीद होए शिकागो तो लैके स्टेट यूनियन की लहर के इनकलूडिंग अपनी यूनिट उन्होंने सारे शहीदों मैं श्रद्धांजलि भेंट करदा तो मैं एक बेनती सिर्फ 2-4 मिनट जिनी तुसी टाइम दोगे शांति नाल सुनोगे वो मैं 1-2 बेनतियां करनियां ने साथियों इस ट्रेड यूनियन लहर का बहुत लंबा चौड़ा इतिहास है जिदे अंदर मजदूर सिर्फ मजदूर होंगे ना वो जो मजदूर की गल होंदी है तो ना वो पंजाबी होंदा ना वो केरला का होंदा ना वो अमेरिकन होंदा मजदूर जी सारी दुनिया का सिर्फ मजदूर होंदा जिन्हें आपकी मेहनत मजदूरी चाहे वह दिमागी हो जिस्मानी होते बट्टे बेच करके जो पैसा लेंदा वो मजदूर है वो मजबूर नहीं है वो मजदूर है क्योंकि इस विकास के दुनिया के विकास लई जिहड़ी वातावरण है जो दुनिया की सारी सृष्टि है इनू अगे लै जाने लई इंसान की जिहड़ी लोड़ां ने उहदी पूर्ति लई जो मेहनत मजदूरी करके विकास के हिस्सा पाउंदा है और उहदे बट्टे जो कुछ आपकी गुजारे ले लैंदा है वो मजदूर मैं देखदा कई बार साडे कई चिटकपड़िए मजदूर ने मतलब जिहड़ा मशीन ते नहीं कम कर रहा दफ्तर दे विच बैठा बैंक दे विच बैठा वो अपने आप में मजदूर कहाँ दे विच शर्म महसूस करता है हालांकि वह भी मजदूर वो उत्थे दा मालक नहीं वो भी जो दिमागी या जिस्मानी मेहनत करता उहदे बट्टे तनखा लैंदे ये वक्री गल है कि एक इंडस्ट्री का वर्कर है खेत मजदूर है उहदी और एक जिहड़ी बैंक है जां कोई सरकारी अदारा है उहदी तनखाहां च फर्क हो सकता है वो सिस्टम पेमेंट ऑफ मोड ऑफ पेमेंट का फर्क हो सकता है लेकिन वो सारे मजदूर इन मजदूरों की जिहड़ी समाज नूं देन है वह देन दे विच्चों दुनिया के शिकागो तो शुरू होया क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन कई साथी सवाल करते हैं कि रहने पंजाब दे विच खांदे पंजाब के अंदर रुजगार पंजाब का तुसी सीधे अमेरिका जा वड़दे हो शिकागो जा वड़दे हो उहदा इतिहास है तुसी कई बार सुनिया होना कि सब तो पहला दुनिया के अंदर मजदूर लहर जिहड़ी शुरू हुई जिन्हें सानू एक शीशा दिखाया कि लड़ोंगे इकट्ठे हो करके तां तुहानू आप दे गुजारे जोगी आप दी जिहड़ा है वो तुहानू पैसा मिलना वरना उदों यह हुंदा सी कि मैं जमया होया मां दी पेटों राज करन लई तू जमया होया मजदूरी करन लई तेरा कोई हक नहीं ते उत्थों ही लिख के आया लेकिन दुनिया की मजदूर लहर ने आप दी संघर्ष तो बाद ये साबित करता कि उन्होंने किसी नूं राज नहीं दिता उन्होंने किसी नूं भिखारी नहीं बनाया वो परमपिता परमेश्वर वाहेगुरु अल्लाह गॉड और सब का जिहड़ा एक मालक है उहदे सारे ही बच्चे बराबर दे रहे उन्हें सारियां लई सूरज की रोशनी दित्ती ये दसो अमेरिका नूं कद मिलदा उत्थे दे राष्ट्रपति दे कोठी दे विच वाइट हाउस च
26 घंटे सूरज की रोशनी है। वो रोशनी रेलवे स्टेशन इधर आप देखते होंगे झुग्गियां दे विच जिहड़े मजदूर ने जिहड़े सब तो लोअर स्टेज पर ने उन्होंने वो सूरज कभी देखे कि वो 5 घंटे रोशनी देवे, महिला वालों 20 घंटे देवे, ना चांद की कोई रोशनी का जिक्र है, ना जी हवा है ऑक्सीजन है इतने है कि ये ऑक्सीजन जोड़ा है आ मुंडे घट मिलेगा, सरदार वध मिलेगा, आज टोपी वाले उस वध मिलेगा, उन्होंने ये कोई वितकरा नहीं। वितकरा पूरे आकर के जोड़े लोग चुस्त ठग लोग जिन्होंने इस प्रकृति के संसाधन से कब्जा करने की अब यही लड़ाई हो रही दुनिया के चाहे राजनीतिक पार्टियां ने एक दूजे माड़ा कह के सिर्फ उन्होंने मकसद होंगे राज सत्ता पर काबज होना। इसी तरह मुल्कों के रूस और यूक्रेन भी किन्ना चेर हो गया लड़ाई चलते हुए, कभी इराक ईरान का चलता है, कभी किसी का चलता है, जो इलेक्शन आती है तो साढ़े बार्डर खराब हो जाता है, पुलवामा कांड हो जाता है, कभी कोई कांड हो जाता है, यह होंगे क्यों है सिर्फ इस जी संसाधन है वो उपर कि कब्जा किया है, वो कोई मजदूर का नहीं, कोई मुलाजमान का नहीं, कोई ख्याल नहीं होंगे कि कोई टारगेट होंगे कि राज सत्ता काबज करो। तो इस करके उस लड़ाई के अंदर जो साड़ी लुट होंगी है उसको बचने लिए असी संघर्ष करते हैं, वो कब्जा करने लिए वो संघर्ष करते हैं, तो दोनों की जो टकराव है इसी क्लास स्ट्रगल कहते हैं, वर्ग संघर्ष है, वो एक वर्ग है जी लुटन वाली है, वो एक जमात है क्लास है जी लुटती है, असी वो जमात हैं जी इस लुट को बचने लिए वध तो वध संघर्ष करके कोशिश करते हैं कि वध तो वध सानू जी संसाधन के पिछों हिस्सा मिले, विकास के पिछों हिस्सा मिले। ये लड़ाई है दो जमातों की और जदों ही दुनिया सृष्टि बनी है इतिहास पढ़ लो उदों तो लैके और जदों तक रहनी है ये लड़ाई खत्म नहीं, जो जो विकास दुनिया ने करना वो विकास के पिछों जी पैदावार के पिछों हिस्सा है वो अपने मांगने वो कह बट बट कब्जा करके काम। ये लड़ाई के मजदूर जमात का जरा सब तो पहला शिकागो के साथियों ने रात खाया, इसी करके हर साल सारी दुनिया के अंदर 1 मई को अंतरराष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाने, बाकी जी जिन्हों के 364 दिन हरेक आपके आप के जमाती तौर पर आपके धार्मिक आपके होर करके मना है, लेकिन एको एक दिन है जिद सारे ही हर जाति के हर मजहब के हर इलाके के इतने कोई बॉर्डर कोई सीमा नहीं होंगे वो सारे मनाते अज चाहे कोई राजशाही है उठे नहीं आपकी मुल्क के हालात मुताबक चाहे जिते पाबंदियां ने उत्थे भी जरा पाबंद बिचों ही जन्म हो हिंदुस्तान की सब तो पहली और समूहिक जथेबंदी है जिसके अंदर कई साथियों ने कहा कि कामरेडा दी है वो लाल झंडा कामरेडा दी नहीं संघर्ष है उस जवा बच्चे की खून की शहादत का निशानी है। इस करके ये बहुत योजे साइट ने अज भी मोदी को वोट पाते हैं मोदी का गुणगान करते हैं, लेकिन साडा प्रधान बड़े बिच भी रहा जब तक जोड़ा है सिर्फ पार्टी का बिंग नहीं सोच हो सकता है कि साड़ी वध तो वध सोच किसी पार्टी मिलती होगी, तो ये कोई गुनाह नहीं कि जे मजदूरों की सोच के नाल अज कांग्रेस खड़ जाए बीजेपी खड़ जाए अकाली पार्टी खड़ जाए बढ़िया कोई माड़ा नहीं, लेकिन ये जी है वो है थड़ा है ये ढकड़ा ये किसी का ये सारिया सोचा के बंदे ने यह किसी पार्टी का मिंग नहीं। इसी करके मैं थोड़ा एक वीडियो देख लिया जिस साथी ने पाया वो कहें जी इन्होंने मानता खरा खत्म हो गया, हम साथी को कहना नहीं चाहिए वो भी खब्बे पक्षी का एक जो है विंग है उन्होंने इन्ना नॉलेज नहीं कि एक पार्टी नहीं और यदि मानता खत्म नहीं होगी यदि मानता आ जी जनता बैठी है ये राही है मेरी रजिस्ट्रेशन है बकायदा 4 साल और वेरीफाई होंगे रजिस्ट्रेशन होंगी है वो एक पोलिटिकल पार्टी नहीं ये चुनाव आयोग के नाल किसी ट्रेड यूनियन का कोई मतलब नहीं होता। इस करके संघर्ष जरूरी है और जिग जिंदा सबूत जिहड़े साथी का परिवार के विचों कोई सरकारी इंप्लाई होवे उन्हां नूं पुछो कि जदों इंद्रजीत गुप्ता पंजाब सरकार दे विच पे कमीशन की रिपोर्ट आई पोस्टल साढ़े जी पोस्ट ऑफिस है सरकारी मुलाजमान की रेलवे है ये सब तो वड्डी जथेबंदी है हिंदुस्तान की उन्होंने डिमांड लैके गए कि पे स्केल 20% सानू वादा कर गुस्से जाके वो कहते सारी जिंदगी मैं मर गया क्या तोड़ा तुम लड़ते अगर मौका कुछ दर्जा कुछ लै लो मेरे को उस कमेटी के अंदर पी चिदम्बरम भी मैंबर से जो उन्होंने दोबारा मंग पत्र दिता क्या अभी 50 मंगो तो मैं कुछ दूंगा 50% जब मंग की उन्होंने 40% सेंशन दिता। आप देख कोई भी थोड़े परिवार से मुलाजम हो आंढ़ गुआंढ का होने पूछ लो कि सब तो वह आजाद हिंदुस्तान के उदों मुलाजमान की तनखा बढ़ी थी 950 तो सीधे 2700 गया सारा कुछ जुड़ जाता
हजारों तो इस करके ये मत सोचो कि कोई भी लीडर कोई भी पार्टी आप सपोर्ट करते हैं साथ में बहुत आपने साथी बैठे होंगे चाड़ू वाले बहुत अकालिया मत सपोर्ट करते हो ये धड़ा जोड़ा मजदूर सिर्फ मजदूर नहीं है पर मजदूर के हकों बचाने लिए है विकास हिस्सा लेने लिए है ये काफ़ी लंबा चौड़ा इतिहास है और मैं कई बार साथियों को कहा कि इन्हें ही सूट आम मीटिंग कर दो तुम बोनस का होर सहूलत का करो चाहिए मैं कह रहा करना चाहिए चाहे थोड़ा कुछ मिलेगा लेकिन इस तो अलावा अलग हट के कि असं किस समाज के रह रहे हैं असं हिंदुस्तान के कड़ी राष्ट्रता के अंदर रह रहे हैं और राह किधर जा रही है आज थोड़ा पता है आज दे इस सरकार के अंदर सब कुछ लोगों को बुरा लगे सब चाहे जो सपोर्टर हो सकते हैं लेकिन असल शीशा नहीं दिखाया जा रहा यह पहली बार इतिहास से होया 47 तो लेकर हूँ तक कि चाहे बीजेपी बाहर होंगी सी चाहे होर जी अपोजिशन सी और रौला पा करके सरकार नहीं चलन दी पार्लीमेंट के इस करके मैं ज़्यादा नहीं कहता अज टाइम भी हो रहा कुछ बंद ने आना भी है और उन्होंने भी बोलना पहले आप झंडे की रस्म जी है करवाइए थोड़े बंदे उठो सारे ना उठो। सो दोस्तों अब एटक पार्टी का झंडा लहराया जाएगा और आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर करें और आइए आप देख सकते हैं आप सभी को एटक पार्टी की ओर से अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं जो कि हमारे प्रधान महेश प्रधान चंद्र जी की ओर से अब झंडा लहराया जाएगा। सो आप वीडियो को देखें और वीडियो को शेयर करें। 1 मई जिसे श्रमिक दिवस या अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस भी कहा जाता है श्रमिकों और श्रमिक आंदोलन द्वारा किए गए ऐतिहासिक संघर्षों और लाभों की याद में मनाया जाने वाला दिन 1 मई को देशों में मनाया जाता है। 1 मई को यह अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है। सो दोस्तों फाइनली एटक पार्टी मजदूर एकता दिवस जो कि झंडा आज एटक पार्टी का लहरा दिया गया है। सो आप देख सकते हैं ये झंडा लहराता हुआ एटक पार्टी का और आप सभी को हमारी ओर से भी आज के दिन 1 मई 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर एकता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। सो हमेशा काम करते वक्त सेफ रहें सेफ्टी से काम करें और अमीरी में अक्सर अमीर अपने सुकून को खोता है अमीरी में अक्सर अमीर अपने सुकून को खोता है पर मजदूर खा के सूखी रोटी पर मजदूर खा के सूखी रोटी अपने घर में आराम से सोता है। सो आप सभी को सामी रानी पंजाब YouTube चैनल की ओर से मजदूर दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। सो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों आप देख सकते हैं एटक पार्टी का झंडा लहराता हुआ और एटक पार्टी के ने जितने भी काम किए हैं मजदूरों के हित के लिए काम किए हैं और हमेशा ये मजदूरों के हित के लिए ही काम करती आ रही है। सो हमेशा अच्छे पार्टी अच्छे यूनियन को सपोर्ट करें। सो आप देख सकते हैं एटक पार्टी का झंडा पूरा लहराता हुआ ये लड्डू सभी मजदूर भाइयों में दिया जा रहा है। सो आज बहुत ही खुशी की बात है और बहुत ही खुशी से मजदूर एकता दिवस अहमदगढ़ में मनाया जा रहा है। सो बहुत ही खुशी है। सो हमारा आज का वीडियो यहीं तक का था। वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करें और मजदूर दिवस की शुभकामनाएं आप सभी को। मजदूर है वो इंसान मजदूर एक सम्मान। थैंक यू फॉर वॉचिंग।